डकार तो तुम सबने ली होगी, पर क्या तुम्हें पता है कि दुनिया की सबसे लंबी डकार कितनी देर तक ली गई होगी? देखो, दुनिया की सबसे लंबी डकार का रिकॉर्ड जाता है रेगियोलो इटली के मिशेल फोल्गियोन के नाम, जिन्हें रेड मिस्टीरियो के नाम से भी जाना जाता है, जिन्होंने ये डकार ली थी एक खास दिन 13वीं वार्षिक हार्ड रॉक बियर फेस्टिवल रूटो साउथ प्रतियोगिता में। और तुम्हें जानकर आश्चर्य होगा कि ये डकार थी 1 मिनट 13 सेकंड 57 मिली सेकंड में।